हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि ऐसा भी दिन हमें देखना पड़ेगा जब कॉमरेड सीताराम येचुरी के लिए मुझे शोक प्रस्ताव पेश करना पड़ रहा है। There are people who are visible and they are up front, you see them. And then there is the glue that is not visible, that is hidden, but is actually what holds the structure together. And I would say Mr. Yechury was such a figure who in the India Gathbandhan certainly and the last UPA Gathbandhan held the architecture together, and he held the architecture together because he was flexible, because he listened, and he didn't have the common traits that a lot of politicians have: anger, aggression, arrogance. आज यहाँ पे उस शख्स के लिए हम लोग यहाँ आए हैं जिसने कोशिश की कि भारत को इकट्ठा रख सके, भारत के लोगों को वो किस मजहब से हैं, कौन सी भाषा बोलते हैं, क्या पहनते हैं, क्या खाते हैं, हम सब एक रहकर एकजुट होकर इस हिंदुस्तान को, इस भारत को बचा सके। मैं समझता हूँ सबसे बड़ी बात उसमें क्या थी, दुश्मन से भी वो प्यार से मिलते थे, ये बहुत बड़ी क्वालिटी थी। कभी उसे महसूस नहीं करने देते थे कि तुम मेरे दुश्मन हो, तुम मेरे ख्यालातों के दुश्मन हो, तुम मेरे आइडियाज के दुश्मन हो, और हर वक्त कोशिश करते थे कि हो सकता है मेरी चंद बातें मत होंगी जो उसको सही रास्ते पे ला सकती है। जब मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में छात्र आंदोलन में था, उस समय जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में छात्र संघ के चुनाव चल रहे थे, उस समय हमारे साथी चंद्रशेखर चुनाव लड़ रहे थे, उस समय जेएनयू में सीताराम जी एक हॉस्टल में रात में मेस में छात्रों को संबोधित करने आए थे, लगभग मेस भरा हुआ था, और SFI से कैंडिडेट अलग थे, आयशा से कैंडिडेट चंद्रशेखर थे, बहुत ही हॉट डिबेट थी। लेकिन पहली बार छात्र आंदोलन में रहते हुए मैंने किसी स्टूडेंट लीडर जो जेएनयू में अध्यक्ष रहे, सारे सार्प सवालों का मुस्कुराते हुए धैर्य के साथ जवाब देते हुए हमने देखा, और वो मेरे मानस पटल पे पहली छाप थी। He started his career as an activist, as a person who rebelled against anything he thought was wrong from his student days until the very last of his breath. He stood by those principles. He stood by the people who needed him. He stood by democracy. He stood by the unity of this country, and he also stood by the identity of every state, of every language, and all its people. भारत के कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के महासचिव हमारे प्रिय कॉमरेड सीताराम येचुरी का असमय और अत्यंत दुखद निधन पर हम गहरा शोक व्यक्त करते हैं। 12 सितंबर को ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में फेफड़ों के गंभीर संक्रमण से उनकी मृत्यु हो गई। वह 72 वर्ष के ही थे। आई नो ही इंस्पायर्ड थाउजेंड्स एंड लाख्स ऑफ यंग माइंड्स इन दिस कंट्री। He was a great inspiration to us, and wherever we used to run to come and listen to him speaking. He is going to be missed, just not by
the alliance partner, the communist party leaders, the young youth of this country, I am sure even the opposition parties, even the BJP members would be missing him, because he loved, truly loved people, even when he stood completely against their principles and he fought against what they stood for in their entire life. He reached out to them with affection. He was also very close to my mother, and I would say they were even better friends than I was with him. And a few days ago, he came to meet my mother, and they were sitting there, and I saw Mr. Yechury was coughing, and I realized that both of them have the same attitude when it comes to hospitals, which is that neither of them want to go to a hospital under any circumstances. I knew they were watching each other. So immediately I caught Mr. Yechury. I said, Yechury ji, you're going in the car. You're not going home. You're going to the hospital. And I ensured, I told my office people that, look, he has to go to the hospital. And he was smiling. He was still trying to say, no, I'm not going to go. But, and that was the last time I saw my friend. He said, I'm here. I'm here to give Shahjahanjali to his family. कि अल्लाह उनको हिम्मत दे कि वो सदमा बर्दाश्त कर सके. ये जमात जिसके लिए उन्होंने सब कुछ कुर्बान कर दिया कि जमात आगे चल सके, इनसे कहूँगा आज मौका आ गया है. आज उसकी मौत से हमें जाग जाना चाहिए. अगर इस देश को बचाना है, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है. कौन कहता था कि आज इस वक्त ये वहाँ नहीं होंगे. हर हिंदुस्तान की गठबंधन की मीटिंग होती है, वो वहीं होते थे. कोई चीज नहीं कही जाती थी जब तक उनसे फैसला नहीं किया जाता था, उनसे बात नहीं की जाती थी. उनके पास वो अल्लाह ने दिमाग दिया था कि वो रास्ते निकाल सके. आज वो चले गए, मगर फिर से खड़ा होना है, फिर से हमें आगे चलना है और इस देश को बचाना है, इसको जोड़ के रखना है, भाईचारे में रहना है. जब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया तो चारों तरफ से एक ही प्रश्न था कि क्या आम आदमी पार्टी बचेगी, क्या ये सरकार बचेगी, क्या ये भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र का प्रयोग दिल्ली में नहीं दोहराएगी. इन सारे सवालों के बीच में 23 तारीख की रात में हम जूझते रहे, क्योंकि सीनियर्स साथियों में मैं अकेला बाहर बचा था. रात भर हम लोग सोचते रहे, मंथन करते रहे, प्रोटेस्ट का कॉल दिया. 24 तारीख को जब सड़क पर उतरे तो पूरी दिल्ली छावनी में तब्दील थी. सारे MLA, सारे काउंसलर्स, सारे पार्टी के लीडर्स के घरों पे पुलिस बैठी हुई थी. जो लोग सड़क पर आए, एक एक व्यक्ति को उठा करके जहां भी मिले जेल में डाल दिया इन्होंने, गिरफ्तार करके थाने में बंद कर दिया. मेरे समझ में नहीं आया क्या किया जाए. काफी सोचता रहा, क्योंकि पार्टी को बचाना, सरकार को बचाना और इस लड़ाई को बचाना, तीनों बहुत चैलेंजफुल काम थे. आफ्टर दैट मैंने सीताराम जी को फोन लगाया. मैंने बोला, आप कहाँ हैं? बोले, मैं तो अभी कहीं हूँ, मैं 1 बजे पार्टी दफ्तर पहुँचूंगा. मैंने कहा, मैं आ रहा हूँ. मैं उनके पास गया, काफ़ी लंबी चर्चा हुई कि क्या किया जाए, और उन्होंने एक ही बात कही कि आप जाओ और हम लड़ेंगे. और उसके बाद फिर पूरे देश से हमने 31 का रामलीला का कॉल दिया, और पूरे देश भर से उस समय इलेक्शंस की घोषणा हो चुकी थी, सारे लीडर्स बिजी थे. उन्होंने खड़गे जी से बात की और पूरे देश भर से 5 दिन के अंदर सभी लीडर्स रामलीला मैदान पहुंचे. When Sitaram ji came to Tamil Nadu, he made it a point to meet my father. And he was so dear to Kalaignar that when we had the World Tamil Conference in Coimbatore, and when Sitaram ji could not make it,
I don't remember my father using the chief minister's aircraft or helicopter ever. But he said, I want Sitaram here for this conference because this conference means so much to me. So he flew him down to Coimbatore in his, the chief minister's private helicopter and ensured that Sitaramji there was there to address the gathering there. He was like a hero from the cinemas of the 50s and the 60s and the 70s. Completely intellectual with a cigarette in his hand. These were the heroes we looked at. The cigarette ko itna bura nahi mana hota jitna hum log hamari generation manti hai. But absolutely a friend, totally commit to his cause. Aur jabhi jabhi hame kahi alliances mein dikkat aati thi, seat ka batwara mein ladai hoti thi. तो एक ही आदमी जो मैजिक वॉन्ड घुमाता था उसमें वो सीताराम येचुरी. ही हैड दिस फ्लेयर ऑफ गेटिंग पीपल अलोंग, सबको साथ ले, सबको समझाने के लिए. और महाराष्ट्र में भी हमेशा कम्युनिस्ट पार्टी की जब लड़ाई होती थी तो बस एक फ़ोन येचुरी साहब का आ जाए, सब ठीक हो जाए. मुझे अभी भी याद है जब प्याज का आंदोलन हुआ था, सबसे ज़्यादा कोई लड़ा होगा तो येचुरी साहब लड़े, हर किसान के साथ, हर मजदूर के साथ. जिस तरह से वो खड़े रहे, ये महाराष्ट्र और देश का जो गरीब है, शोषित है, वंचित है, पीड़ित है, वो इस नेता को, एक बड़े भाई को कभी नहीं भूल पाएगा. 1975 में वे CPIM के सदस्य बने. इमरजेंसी का दौर था और अपनी राजनीतिक गतिविधियों के लिए उन्हें गिरफ्तार भी होना पड़ा. 1985 में 33 साल की उम्र में उन्हें केंद्र कमेटी का सदस्य चुना गया और 1992 में वे पॉलिट ब्यूरो के सदस्य चुने गए. 2015 में कॉमरेड सीताराम येचुरी को पार्टी का महासचिव चुना गया, जिस पद पर वे अंतिम समय तक थे. He was a person you could trust. He was a person that you were sure, 100% sure, that he wasn't compromised in today's situation where there are pressures, it's easy to get compromised. He was not compromised. And whatever he did, he always did for the interest of our country. आमतौर पर जब हम पार्टियों में काम करते हैं तो पार्टी हमारी प्राथमिकता होती है, लेकिन जिस शिद्दत के साथ उन्होंने CPIM के कॉमरेडोस के लिए सोचा, समझा और हौसला दिया, दिशा दिया, मुझे ये बात करते हुए नहीं लगा कि मैं किसी दूसरी पार्टी के लीडर से बात कर रहा हूं. उन्होंने एक गार्जियन की तरह हमें हौसला दिया और उस हौसला के दम पर हम इतने संकट के समय में भी पार्टी को बचा पाए और वो हर समय साथ खड़े रहे. उनकी एक ही चिंता थी कि इस देश को कैसे बचाया जाए. मेरे ख्याल से इस देश की जो बचाने की लड़ाई है वो उन्होंने लड़ी है. और इंडिया गठबंधन इतने उठा पटक टेढ़े मेढ़े रास्तों के बावजूद चुनाव लड़ा और 400 पार की कमर तोड़ी, इसमें सीताराम येचुरी जी का एक इम्पॉर्टेंट रोल है और मुझे भरोसा है कि उनसे सीख रास्तों पे हम आगे बढ़ेंगे. And when the United Front government was being formed, he told Sitaram ji one day, you are the cause for, because there was some confusions, and he told him that you are the cause for everything, all the galata, you are the cause of it, because you speak to me in Tamil, you speak to Chandrababu Naidu in Telugu, you speak to Mulayam Singh Yadav and Lalu Prasad ji in Hindi, and you speak to Jyoti Basu in Bengali, so none of us know what you are telling the other person. So now it is your duty to sort out the whole thing and bring everything to a good conclusion and solve this issue. I think Sitaram ji's entire life was solving these issues also. He brought people together. He brought people, like even the India bloc,
we all know that he believed this election, the recent election, was just not about winning an election. It was saving democracy. It was holding this country together. It was for the rights of every citizen in this country. He really believed that, and he ensured that we all stood together. If there was a misunderstanding, he was the first person to reach out, to resolve it, to bring people together. Kani Mori ji ne kaha ki jab parliament mein hum dono ek saath hi aaye aur jis leader ko dekh ke hame laga ki life mein agar kuch banna ho to is neta ki tarah soch honi chahiye aur wo Congress Sitaram Yechuri rahe. Complete clarity of thought, mind, his speeches, his ideology. और आजकल के ज़माने में बहुत बार हमें लोग बोलते हैं कि आइडियोलॉजी कहाँ रही, तो सीताराम येचुरी और CPIM के हर कार्यकर्ता ने आइडियोलॉजी जिंदा रखी. ये बहुत बड़ी महत्वपूर्ण बात एक सशक्त लोकतंत्र की मजबूती रही है.